नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं ओम डेयरी फार्म से एक और शानदार भैंस जिसका अभी का खींच 5 लीटर टाइम का कल रहा है। पहला ब्यात है, 2 दांत बच्ची है, अभी पड़िया नीचे है। अगर किसी भाई को चाहिए हो तो हमसे संपर्क करें। 6 लीटर की गारंटी रहेगी उसके घर एक टाइम का।